नमस्कार दोस्तों, मैं विपुल राजपूत स्वागत करता हूं विपुल अंकित राजपूत यूट्यूब चैनल पर। आप सभी का दोस्त, जैसे कि आपको पता है कि राजस्थान हाई कोर्ट का जो है रिजल्ट आ चुका है और इसके बाद जो है कट ऑफ आई, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होगा। तो हाँ दोस्तों, आज 11 तारीख को टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल भी हाई कोर्ट ने जारी कर दिया। हाई कोर्ट की वेबसाइट पर आप देख सकते हैं क्या जारी किया है कि जो आपका जो एलडीसी और इसमें जो आर जूनियर जे एंड क्लर्क ग्रेड सेकंड का जो है टाइपिंग टेस्ट है वो होगा। और ये टाइपिंग टेस्ट जो है यहाँ रखा गया है। ये कहाँ रखा गया है, इसमें लिखा गया है विल हेल्ड बी आर्या इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी S14 रिको इंडस्ट्रीज एरिया नियर होटल ले मेरिडियन दिल्ली रोड कुक्स जयपुर। यहाँ पर ये जो है आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। और इस पर टाइपिंग टेस्ट 26 जो है 26/5/2023 से फर्स्ट शिफ्ट में सुबह 12 बजे। दो शिफ्ट दे रखी है इसमें 12 और 9 की, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट शिफ्ट होगी 12 बजे और फिर फर्स्ट शिफ्ट 9 9 12 है, ऐसे मतलब दे रखा है पहले 12 बजे और फिर 9 बजे। 12 बजे जो है रोल नंबर ये दे रखे हैं 161-01 से 162-371 और फिर 9 बजे से इन 372 से 342 वाला ऐसे मतलब दे रखे हैं। 27 तारीख को फिर सेकंड शिफ्ट होगी 12 बजे से, उसमें ये रोल नंबर वाले, और थर्ड शिफ्ट में 3:30 से ये रोल नंबर वाले। फिर 28 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट होगी, उसमें 9 बजे ये नंबर वाले, सेकंड में 12 बजे ये वाले, थर्ड में 3:30 ये वाले। फिर 29 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट 9 बजे ये, सेकंड में 12 ये और थर्ड है 3:30। तो ये पूरी शिफ्टिंग का ये जो है मैं टेलीग्राम चैनल पर दे दूँगा, आप अपने रोल नंबर मिला लेना, ठीक है। और अब जो है मैं आपको दिखा देता हूँ क्या कि एक जो नोटिस जो आया जारी किया गया है वो क्या है। इसमें लिखा है कि अभ्यर्थी राजस्थान उच्च न्यायालय की आधिकारिक वेबसाइट हाईकोर्ट एडमिट कार्ड पर क्लिक करके यूजर आईडी पासवर्ड के साथ से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर लेना। प्रवेश पत्र अपने साथ लाने आपको, अभ्यर्थी अपने साथ हॉल में खींची हुई रंगीन फोटो भी ले जानी आपको, हाल ही में खींची हुई। जिसके पास प्रवेश पत्र नहीं है उसी मतलब परीक्षा के अंदर नहीं दी जाएगी। प्रवेश पत्र व रंगीन फोटो के तरीका अभ्यर्थी को जो है स्वयं का अपना मतलब ओरिजिनल आईडी है जो आधार कार्ड है वो आपको लेके आनी है। काला नीला बॉल पॉइंट लेके जाना है। अभ्यर्थी ने पहचान पत्र की फोटो प्रति जो है आपको ले जानी है। मतलब कोई भी ओरिजिनल आईडी और उसके साथ उसकी फ़ोटो कॉपी आपको ले जानी है। फ़ोटो कॉपी के साथ जो है आपको अपने फ़ोटो प्रति पर रोल नंबर अंकित करने हैं। 50 मिलीलीटर की सैनिटाइजर बोतल या पानी की पारदर्शी बोतल, उसके अलावा आप मोबाइल फ़ोन वगैरह कुछ भी नहीं ले जा सकते। प्रत्येक अभ्यर्थी को फेस मास्क लगा के आना होगा। और अभ्यर्थी को प्रवेश पत्र में उल्लिखित रिपोर्टिंग समय से पहले परीक्षा केंद्र पहुंचना। उक्त समय देरी आने पर आपको कंप्यूटर टेस्ट में शामिल होने की अनुमति नहीं होगी। प्रत्येक अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र परीक्षा लैब में उसकी निर्धारित सीट पर बैठें। उसके बाद मतलब कोविड की गाइडलाइन का पालन करें, लेकिन सामग्री या स्टेन से आदान प्रदान पूर्णतः निषेध है। परीक्षा केंद्र में तिथि व शिफ्ट में अनुरोध कोई परिस्थिति विचार नहीं किया जाएगा। परीक्षा समाप्त होने तक किसी भी अभ्यर्थी को लैब से बाहर जाने की अनुमति नहीं होगी। परीक्षा समाप्त होने पर निरीक्षक द्वारा निर्देशित नहीं किया जाना अभ्यर्थी सीट नहीं उठे, नहीं अभ्यर्थी एक एक करके बाहर जाएँ, और ये सारे आदेश दिए गए हैं। और परीक्षा में बैठने से अभ्यर्थी को कोई भी यात्रा भत्ते मतलब भोजन भत्ता ये भी देय नहीं होगा। कंप्यूटर टेस्ट की जो प्रक्रिया है वो अभ्यर्थी निरीक्षक एवं स्पीकर के माध्यम से दिए गए निर्देशों का पालन करेंगे। एक बार परीक्षा लैब में बैठने के पश्चात आपको जब तक टेस्ट नहीं होता बाहर नहीं जाएंगे। अभ्यर्थी अपने कंप्यूटर में यूजर आईडी पासवर्ड एंट्री लॉगिन से करेंगे और उस पर कंप्यूटर की स्क्रीन पर उसका सही नाम और रोल नंबर प्रदर्शित हो रहा हो। आप अपना जो है इसमें दिया गया मतलब टाइपिंग वगैरह कैसे ये भी निर्देश मैं आपको बता दूंगा। तो ये थी आज की जानकारी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आए पसंद तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पर पहली बार अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं, चैनल जरूर सब्सक्राइब बेल आइकन दबा कर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।